दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे पोको X3 के बारे में। और इसका जो प्रॉब्लम है ऊपर और नीचे का साउंड, मतलब अगर आप कोई बात करना चाहते हो किसी से फ़ोन में तो ये इधर भी बात नहीं सुनाई दे रहा है, या तो आपका रिंगटोन या तो म्यूजिक कोई भी बात जो है सुनाई नहीं दे रहा है, या तो कोई भी आवाज़ कोई भी रिंगटोन मतलब कोई भी साउंड जो है इसमें नहीं आ रहा है। ओनली अगर आप किसी को कॉल करोगे तो उसको आवाज़ जा रहा है, लेकिन इधर जो है आवाज़ नहीं आ रहा है। कभी कभार जो है अगर आप मोबाइल स्विच ऑफ करके ऑन कर देते हो तो मोबाइल में जो है आवाज़ आ जाता है, लेकिन फिर थोड़ा देर के बाद जो है एक दो गाना सुनने के बाद या तो 5-10 मिनट यूज़ करने के बाद जो है फिर धीरे धीरे जो है टोटल साउंड जो है बंद हो जाता है। और उसके बाद क्या होता है ना, टोटली मोबाइल जो है और साउंड नहीं आता है। तो दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसको आप कैसे ठीक कर सकते हो, आज का इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो अगर आप वीडियो में पहली बार आए हो और वीडियो पहली बार इस चैनल में विजिट किए हो तो वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा वीडियो आपको हमेशा इस चैनल में मिलता रहेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि ये जो है पोको का X3 और X3 Pro के बारे में। अगर आपके पास पोको का X3 या तो X3 Pro कोई भी मॉडल है और इसमें अगर आपका साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इसको कैसे ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको पहले बताने की कोशिश करूंगा कि अगर आपका साउंड का प्रॉब्लम हुआ है, इसमें साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है ना, पहले आपका मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ कर लेना है और स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना है। ठीक है दोस्तों, और स्विच ऑफ करके ऑन करने के बाद एक चीज़ आपको सेटिंग में जाके देखना है कि ये जो सेटिंग ठीक है कि नहीं, क्योंकि अगर आपका सेटिंग में कोई गड़बड़ है तो जो प्रॉब्लम होता है आपका साउंड जो है नहीं आता है। तो आपको क्या करना है, इधर जाना है और इधर दिख रहा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इसके ऊपर जाना है। और इसके ऊपर जाने के बाद ये जो दोनों ऑप्शन है, अगर ये दोनों ऑप्शन ऑन होगा तो आपका साउंड और नोटिफिकेशन जो टोटल मीडिया साउंड और रिंगटोन साउंड है ये बंद हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है। इसको आपको पहले जाके चेक कर लेना है। अगर ये सब कुछ ठीक है उसके बाद भी आपका साउंड नहीं आ रहा है, या तो ये जो चीज़ है दोनों तरफ का साउंड एकदम नहीं आ रहा है, क्योंकि इसमें डुअल स्पीकर आता है तो इसलिए दोनों तरफ में साउंड आता है, और इसमें लाउड स्पीकर का भी साउंड नहीं आ रहा है, कुछ भी कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, तो आप इसको कैसे ठीक कर सकते हो, इसका प्रॉब्लम क्या है। दोस्तों मैं इसका प्रॉब्लम बताता हूँ। इसका जो एक्चुअली में प्रॉब्लम है, इसका CPU आइस का प्रॉब्लम है। जैसे कि मैंने बताया इसका जो है CPU आइस का प्रॉब्लम है। तो CPU आइस आप कैसे बोलोगे कि मैं कहाँ से ठीक कराऊँ। देखिए दोस्तों आपको एक चीज़ इधर बताने की कोशिश करूंगा। ये जो मोबाइल है, अगर आपका ऐसा प्रॉब्लम आया है, कोई भी एरा गैरा दुकान में आप लेके कभी मत जाइएगा। अगर जाते हो तो आपका मोबाइल टोटली खराब हो जाएगा, डेड हो जाएगा। क्योंकि मैं बताता हूं, पहले सुन लीजिए अच्छा से। देखिए दोस्तों इसका जो CPU आइस है अगर खराब होता है, ऐसा प्रॉब्लम आता है और इसको बनाया भी जा सकता है, लेकिन उसके लिए स्पेसिफिक जो कि CPU आइस का eMMC IC का काम करता है उसके पास अगर लेके जाओगे तो वो CPU आइस को निकाल के फिर उसको जो है बॉलिंग करके जब लगा देगा तो आपका जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ज़्यादा नहीं, 1000 रुपया जैसा खर्चा आएगा। हम लोग के लिए 1000 रुपया आता है और कस्टमर के लिए 1500 रुपया जैसा लिया जाता है। तो आपका 1000-1500 में ही आपका मोबाइल परफेक्टली क्लियर हो जाएगा। लेकिन अगर आप किसी इधर उधर की मोबाइल शॉप में लेके जाते हो जो लोग की IC का काम नहीं करता है, वो लोग क्या करेगा ना, हीट मार देगा, और हीट मारने के बाद क्या होगा, आपका CPU जो है डेड हो जाएगा, आपका मोबाइल टोटली खराब हो जाएगा। उसके बाद जो है ऐसा नौबत आएगा, आपको अपना मदरबोर्ड चेंज करना पड़ेगा, जिसका की कीमत है कम से कम 6-7 हज़ार 8 हज़ार रुपया। जहाँ पे आपका 1000-1500 में काम होने वाला था, उधर जो है आपको 1-1,500-2,000 रुपया खर्चा करना पड़ जाएगा और आपका मोबाइल जो है टोटली बेकार हो जाएगा दोस्तों। तो यही बताना था दोस्तों, अगर आपका ऐसा प्रॉब्लम हुआ है तो उसका CPU का फॉल्ट है। आप किसी अच्छा टेक्नीशियन के पास जाके आप उसका CPU को आप रिप्लेस कर सकते हो। रिप्लेस करने का भी जरूरत नहीं है, ओनली उसको निकाल के फिर से उसको मैं जो है बॉलिंग करके लगा देगा। आपको उतना समझ में नहीं आएगा, लेकिन आप लेके जाओगे तो वो कर देगा। ज़्यादा से ज़्यादा 1500 रुपया लेगा, आपका मोबाइल जो है परफेक्टली ठीक हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो में। मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ कि मैं एक्चुअली में अगर सोल्यूशन के बारे में क्लियरली नहीं भी बताता हूं तो एक्चुअली मैं बता देता हूं कि कहां पे प्रॉब्लम है और कहां पे जाके आप ठीक कर सकते हो। और मैं हमेशा सजेशन देता हूं कि बेस्ट सजेशन देता हूं कि आपका मोबाइल कभी खराब ना हो। अगर हो सके तो घर में अगर ठीक हो जाए तब तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो आप एक बेस्ट टेक्नीशियन के पास जाके अपना मोबाइल को परफेक्टली ठीक करके ले आओ और ठीक प्राइस में ठीक करके लेके आओ। यही मैं चाहता हूं दोस्तों। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग का दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि ये जो मॉडल है बहुत पॉपुलर है और ये जो मॉडल है सबसे ज़्यादा यंगस्टर यूज करते हैं गेमिंग के लिए। आप लोग के साथ साथ आप लोग का दोस्त लोग को भी पता चले कि ऐसा प्रॉब्लम होने से क्या करना चाहिए। और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा थोड़ा शेयर कर दीजिएगा और घंटी का आइकन को दबा दीजिएगा, क्योंकि आगे से अच्छा लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए आप लोग को हमेशा इस चैनल में मिलता रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।